अपनाएं ये घरेलू उपाय, नहीं होगी सर्दी जुकाम। आयुर्वेदिक डॉक्टर्स कहते हैं कि लौंग, तुलसी, काली मिर्च और अदरक से बनी चाय खांसी, सर्दी, जुकाम के लिए रामबाण उपाय है। शहद का सेवन करने से भी बॉडी को कई तरह के रोगों से दूर रखा जा सकता है। सर्दी जुकाम होने पर रात को सोने से पहले 1 गिलास गुनगुने दूध में 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। सर्दी के दिनों में बाजरे की रोटी खाने से भी बहुत फायदे होते हैं। यह शरीर को गर्म रखता है, साथ में यह प्रोटीन, विटामिन बी, कैल्शियम, फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट शरीर के लिए अच्छे होते हैं। आंवला भी खाएं। आंवला को प्राचीन आयुर्वेदिक प्रणाली में कई तरह के रोगों के इलाज के लिए लगभग 5000 साल से इस्तेमाल किया जा रहा है। और सर्दियों में मौसमी और ऑरेंज ना खाएं। और खजूर खाएं। खजूर को गर्म दूध में मिलाकर भी खा सकते हैं, इससे आपको काफी फायदा होगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को खत्म इस शायरी पर करते हैं। जिंदगी बहुत हसीन है, कभी हंसाती है तो कभी रुलाती है, लेकिन जो जिंदगी की भीड़ में खुश रहता है, जिंदगी उसी के आगे सिर झुकाती है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।